वेलकम टू किसान मशीन। स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में आपके अपने चैनल किसान मशीन में। क्रैंक शाफ्ट एंड क्रैंक केस हमने पेट्रोल से वॉश कर दिया है। ये देखिए बिल्कुल क्लीन होना चाहिए, यहाँ पर डस्ट लगा हुआ नहीं होना चाहिए। दोस्तों ये मशीन का रिपेयरिंग वीडियो 2 पार्ट में है। ये आप पार्ट 2 वीडियो देख रहे हैं। अगर आपने पार्ट 1 वीडियो नहीं देखा है तो पहले आप पार्ट 1 वीडियो देख लीजिए। ये देखिए सिलेंडर में लगा हुआ मैनीफोल्ड डैमेज हो गया है। जैसा कि आप देख सकते हैं मैनीफोल्ड को हम चेंज करेंगे। यह मैनीफोल्ड को खोलकर हम बाहर निकालेंगे और एक न्यू मैनीफोल्ड ब्रैकेट एंड गास्केट दोनों लगाएंगे। मैनीफोल्ड को खोलकर बाहर निकालना बहुत ही आसान है। आपको 2 एलेंकी बोल्ट खोलना है। 4 mm का यह एलेंकी बोल्ट है। दोनों एलेंकी बोल्ट को खोलकर बाहर निकालिएगा तो मैनीफोल्ड बाहर आ जाएगा। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, मैनीफोल्ड आपके मशीन का अगर डैमेज है तो मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा। मैनीफोल्ड कटा हुआ फटा हुआ डैमेज रहेगा तो आपके मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा। इसलिए आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। मैनीफोल्ड डैमेज नहीं होना चाहिए। अगर डैमेज है तो आप उसे चेंज कीजिए, एक न्यू मैनीफोल्ड लगाइए। जैसा कि आपको पता होना चाहिए मैनीफोल्ड लगाते वक्त आपको एक गास्केट भी लगाना पड़ता है। ये देखिए मैं आपको गास्केट निकाल कर अभी दिखाता हूँ। मैनीफोल्ड के साथ में गास्केट लगाना बहुत ज़रूरी है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, ये है मैनीफोल्ड गास्केट। चलिए किस तरह से लगाना है ये भी मैं आपको लगा कर दिखा देता हूँ। तो ये देखिए गास्केट आपको इस तरह से लगाना है। ध्यान से देखिए, यहाँ पर गास्केट आपको कुछ इस तरह से लगाना है। मैं लगाने वाला हूँ न्यू मैनीफोल्ड। तो ये देख सकते हैं बिल्कुल न्यू है मैनीफोल्ड। यह मैनीफोल्ड बिल्कुल सही होना चाहिए। अगर ये डैमेज रहेगा, कटा हुआ फटा हुआ डैमेज रहेगा तो मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा। इसलिए आप अपने मशीन का अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। 4 mm का 2 एलेंकी बोल्ट मैनीफोल्ड में लगाकर इस तरह से गास्केट को लगाइए और उसके बाद सिलेंडर में टाइट कीजिए 4 mm एलेंकी की मदद से। दोस्तों एलेंकी का बोल्ट आप जब भी टाइट करें दोनों एलेंकी बोल्ट को एक बराबर टाइट करें। पहले एक एलेंकी बोल्ट को टाइट ना करें, दोनों एलेंकी बोल्ट को एक बराबर टाइट करें। रिंग पिस्टन सिलेंडर में फिट करते समय आपको रिंग को इस तरह से प्रेस करना पड़ता है। ये देखिए जब भी आप पिस्टन रिंग लगाएंगे सिलेंडर में तो आपको इस तरह से रिंग को प्रेस करना पड़ता है। देखिए इस तरह से प्रेस करके लगाना है। चलिए मैं आपको और भी क्लियर दिखा देता हूं। तो ये देखिए दोस्तों, इस तरह से रिंग आपको प्रेस करना पड़ता है। जब आप सिलेंडर में लगाएंगे रिंग पिस्टन तो आपको प्रेस करके लगाना पड़ता है। यह पिस्टन का रिंग देख सकते हैं बिल्कुल सही है। तो आप अपने मशीन का रिंग पिस्टन और सिलेंडर सभी को अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। रिंग पिस्टन और सिलेंडर किस तरह से चेक करना है पार्ट 1 वीडियो में मैंने आपको क्लियर दिखाया है। अगर आपने अभी तक पार्ट 1 वीडियो नहीं देखा है तो पहले आप पार्ट 1 वीडियो देख लीजिए। पार्ट 1 वीडियो में आपको बहुत सारा जानकारी मिलने वाला है। पिस्टन रिंग सिलेंडर में लगाने से पहले आपको रिंग को प्रेस करना पड़ता है। रिंग प्रेस करके लगाना पड़ता है सिलेंडर। रिंग पिस्टन और सिलेंडर फिट करते समय डैमेज ना हो इसलिए हम ऑयल का इस्तेमाल करेंगे। मैं यूज़ करने वाला हूं सर्बो सुपर 20W40 ऑयल। यह ऑयल रिंग पिस्टन और सिलेंडर में लगाएंगे। दोस्तों हमारे किसान मशीन यूट्यूब चैनल बेस्ट किसान मशीन में से एक है। कभी कभी हमारी वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है क्योंकि मैं मशीन और वीडियो के कंटेंट पे कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता। इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक देखना बहुत ही ज़रूरी है। क्रैंक शाफ्ट में आपको इस तरह से ऑयल लगाना है। क्रैंक शाफ्ट में ऑयल लगाने के बाद आपको चेक करना है क्रैंक शाफ्ट बिल्कुल फ्री होना चाहिए, जाम नहीं होना चाहिए। तो क्लच को हम हाथों से घुमाकर इस तरह से चेक कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से घुमाकर आप चेक कर लीजिए, बिल्कुल फ्री होना चाहिए। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं सिलेंडर लगाने से पहले हमें सिलेंडर गास्केट लगाना पड़ता है और सिलेंडर गास्केट लगाना बहुत ज़रूरी है। ये देखिए यह है सिलेंडर गास्केट। इस मशीन का जो पहले वाला सिलेंडर गास्केट था पुराना वाला वो पूरी तरह से डैमेज हो गया था, इसलिए मैं एक न्यू गास्केट लगा रहा हूं। दोस्तों यह वीडियो आप किस शहर से देख रहे हैं नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में अभी लिखिए अगला रिपेयरिंग वीडियो मैं किस मशीन पे बनाऊं। जिस वीडियो पे आप ज़्यादा लाइक और कमेंट करेंगे उसी मशीन का मैं रिपेयरिंग वीडियो बनाऊंगा। और क्या मैं आपसे थोड़ा पार्टनरशिप कर सकता हूं? हर बार आपको रिक्वेस्ट करता हूं वीडियो को लाइक जरूर किया कीजिए क्योंकि वीडियो बनाने में बड़ा समय लगता है आपके लिए। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए यह वीडियो उन सभी लोगों को जिनके पास ये मशीन है, जिनके आसपास टेक्नीशियन नहीं है। देखिए जरा आसपास ना किसान मशीन यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करवाइए उन सभी से जिनको इस वीडियो से फ़ायदा हो सकता है। पिस्टन रिंग सिलेंडर में लगाने से पहले आपको इस तरह से ऑयल लगाना पड़ता है। पिस्टन में और रिंग में ऑयल लगाना बहुत ज़रूरी है। रिंग पिस्टन और सिलेंडर सभी में आपको ऑयल लगाना है। जब आप अच्छी तरह से ऑयल लगा लें इसके बाद फिट करें रिंग पिस्टन और सिलेंडर। रिंग पिस्टन में सिलेंडर फिट करना बहुत ही आसान है। चलिए मैं आपको फिट करके दिखा देता हूं। जैसा कि मैंने आपको बताया था दोनों रिंग को आपको प्रेस करके रखना है। ये देखिए दोनों रिंग को प्रेस करके इसके बाद आपको सिलेंडर लगाना है। दोनों रिंग को तब तक प्रेस करके रखना है जब तक ये सिलेंडर के अंदर ना चला जाए। रिंग अंदर चला जाएगा इसके बाद आप पिस्टन को
छोड़ दीजिए। रिंग पिस्टन में आप सिलेंडर फिट कर रहे हैं और सिलेंडर अंदर नहीं जा रहा है तो आप इसे दोबारा से बाहर निकालिए और फिर से फिट कीजिए, फिट हो जाएगा। सिलेंडर को बैठाने से पहले आपको चेक करना है सिलेंडर का जो गास्केट है वो अच्छी तरह से लगा हुआ होना चाहिए। गास्केट को आप चेक कर लीजिए, गास्केट सही से बैठा हुआ होना चाहिए। गास्केट सही से लगा हुआ है, इसके बाद आप सिलेंडर को आराम से फिट कीजिए। सिलेंडर को ऊपर से इस तरह से प्रेस करेंगे तो वो बैठ जाएगा। देखिए सिलेंडर जो है वो अच्छी तरह से बैठ गया है, बिल्कुल सही बैठ गया है सिलेंडर। दोस्तों ये है फ्लैंज, यह मशीन का फ्लैंज बिल्कुल सही है। आप अपने मशीन का फ्लैंज चेक कर लीजिए, फ्लैंज अगर डैमेज रहेगा तो मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा। फ्लैंज, मैनीफोल्ड ब्रैकेट ये सब बिल्कुल सही होना चाहिए। आप अपने मशीन का अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। फ्लैंज, मैनीफोल्ड ब्रैकेट अगर डैमेज है तो आप उसे चेंज कीजिए। मैनीफोल्ड ब्रैकेट एंड फ्लैंज यह तीनों में से कुछ भी डैमेज है, कटा हुआ फटा हुआ डैमेज है तो आप उसे चेंज कीजिए और न्यू लगाइए। मैनीफोल्ड में फ्लैंज लगाना बहुत आसान है, आप एलेंकी की मदद से इस तरह से फ्लैंज को लगा सकते हैं। मैनीफोल्ड में फ्लैंज फिट करते समय आप एलेंकी का इस्तेमाल करें, स्क्रू ड्राइवर का इस्तेमाल ना करें। अगर आप स्क्रू ड्राइवर का इस्तेमाल करेंगे तो मैनीफोल्ड फट सकता है, डैमेज हो सकता है, इसलिए आप एलेंकी की मदद से फिट करें। हॉल को मिलाकर देख लेना है, दोनों हॉल क्लियर होना चाहिए। जैसा कि आप देख पा रहे हैं दोनों हॉल आपको क्लियर दिख रहा है। ये देखिए कार्बोरेटर का बोल्ट जहाँ पर टाइट होता है वो दोनों हॉल क्लियर दिखना चाहिए। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं दोनों हॉल बिल्कुल क्लियर दिख रहा है। सिलेंडर का एलेंकी बोल्ट टाइट करने से पहले यहाँ पर आपको एयर पाइप को पार करना है। मैनीफोल्ड ब्रैकेट और कार्बोरेटर गास्केट यह दोनों में हॉल होता है तो हॉल से आपको इस तरह से पार करना है। एयर पाइप को इस तरह से पार करना है, बाहर निकालना है तो आप प्लास की मदद से आसानी से इस तरह से पार कर सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं सिलेंडर में 4 एलेंकी बोल्ट लगता है तो चारों एलेंकी बोल्ट लगाने से पहले हमें देख लेना है हॉल क्लियर होना चाहिए, चारों का हॉल क्लियर होना चाहिए। सभी हॉल बिल्कुल क्लियर दिख रहा है तो हम एलेंकी बोल्ट लगाने से पहले आपको दिखा देते हैं। ये कैप आपको लगाना है, ये देखिए कैप जो है वह यहाँ पर इस तरह से आपको फिट करना है। कैप को हमने फिट कर दिया है। सिलेंडर को टाइट करने के लिए हमें 4 mm का 4 एलेंकी बोल्ट लगाना है। चारों एलेंकी बोल्ट को एक एक करके आपको फंसाना है, इसके बाद इसे फुल टाइट करना है। किसी एक एलेंकी बोल्ट को आप पहले फुल टाइट ना करें, सभी एलेंकी बोल्ट को एक बराबर टाइट करें। दोस्तों लकड़ी काटने वाला चैन सॉ मशीन, घास काटने वाला ब्रश कटर 2 स्टॉक या 4 स्टॉक, अदर कोई भी मशीन है आपके पास और आप मशीन का स्पेयर पार्ट्स घर बैठे ही खरीदना चाहते हैं, किसी भी मशीन का स्पेयर पार्ट्स आपको चाहिए, मैं आपको भेजूंगा आपके घर पे स्पेयर पार्ट्स। अभी ऑर्डर कीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा, आप चाहें तो मुझे मैसेज कर सकते हैं या कॉल भी कर सकते हैं। फ्यूल पाइप में मैं एलेंकी बोल्ट लगा रहा हूं क्योंकि इसमें से फ्यूल आ रहा है। कार्बोरेटर को हमने पेट्रोल से वॉश कर दिया है, जैसा कि आप देख सकते हैं ये इसी मशीन का कार्बोरेटर है, हमने पेट्रोल से इसे अच्छी तरह से वॉश कर दिया है। दोस्तों अगर आपका चैन सॉ मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है तो आप स्पार्क प्लग को चेंज करके देख सकते हैं। स्पार्क प्लग चेंज करने के बाद भी आपका मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है तो आप कार्बोरेटर को चेंज कीजिए, एक न्यू कार्बोरेटर लगाकर मशीन को स्टार्ट कीजिए। दोस्तों स्पार्क प्लग और कार्बोरेटर चेंज करने के बाद भी आपका मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है तो आपको चेक करना चाहिए, रिंग, पिस्टन और सिलेंडर डैमेज हो सकता है। कार्बोरेटर को किस तरह से फिट करना है चलिए मैं आपको फिट करके दिखा देता हूं। तो सबसे पहले हम एक्सेलेटर रड को लगाएंगे, ये देखिए यहाँ पर एक्सेलेटर रड है तो एक्सेलेटर रड को हम इस तरह से लगाएंगे कार्बोरेटर में। मैनीफोल्ड में राउंड रिंग फिट करना बहुत ज़रूरी है तो हम राउंड रिंग भी लगाएंगे। मैनीफोल्ड में अगर आप राउंड रिंग को नहीं लगाते हैं तो मैनीफोल्ड आपका डैमेज हो जाएगा और फ्लैंज भी डैमेज हो जाएगा, इसलिए मैनीफोल्ड में रिंग लगाना बहुत ज़रूरी है। ये देखिए मैं रिंग को लगा रहा हूँ, इस तरह से आपको रिंग लगाना है मैनीफोल्ड में। कार्बोरेटर का एलेंकी बोल्ट आप जब भी टाइट करें पहले एक एलेंकी बोल्ट को फुल टाइट ना करें, दोनों एलेंकी बोल्ट को एक बराबर टाइट करें। दोनों एलेंकी बोल्ट पहले आप फंसा लीजिए, इसके बाद इसे फुल टाइट कीजिए। दोस्तों क्या आपने किसान मशीन यूट्यूब चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है? किसान मशीन यूट्यूब चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों अगर आपका कोई कन्फ्यूज़न है, आपका कोई सवाल है, आप हमसे कुछ भी पूछना चाहते हैं तो इसी वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपको उसका आंसर दूंगा। यह वीडियो आपको अभी पूरा देखना है, पूरा एंड तक आप इस वीडियो को जरूर देखें, मैं आपको अभी मशीन स्टार्ट करके दिखाऊंगा।
स्पार्क प्लग का जो रेंच है उसे लेकर फुल टाइट करना है। स्पार्क प्लग टाइट होना चाहिए और प्लग कैप भी टाइट होना चाहिए। ये देखिए मैं प्लग कैप को लगा रहा हूँ। तो प्लग कैप आप जब भी लगाइए, प्लग कैप लगाने के बाद आपको चेक करना है प्लग कैप ढीला नहीं होना चाहिए। अगर प्लग कैप लूज रहेगा या ढीला रहेगा तो मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम होगा। दोस्तों जैसा कि आपने देखा मशीन बिल्कुल सही चल रहा है।